दोस्तों सेलिब्रिटी को घमंड दिखाना पड़ा महंगा और इस बंदे को 5,000 रुपए फ्री में देना पड़ा। दोस्तों दरअसल बात ऐसी है, सेलिब्रिटी इस बंदे के घर के सामने से जा रहा था, तभी बंदा सेलिब्रिटी को देखकर कहने लगा, सर मेरे साथ एक फोटो क्लिक कर लीजिए, मैं आपका बहुत ही बड़ा फैन हूँ, मैंने आपकी सारी फिल्में देखी है। तभी सेलिब्रिटी ने कहा, दूर हट के बात करो, तुम बहुत ही ज्यादा गरीब हो, मुझे देखो मैं कितना ज्यादा अमीर हूँ, तुम्हारी तो औकात भी नहीं है मेरे साथ फोटो खिंचवाने की, तभी मैं तुम्हारे साथ फोटो खिंचवा लूंगा, लेकिन मैं तुम्हें एक चैलेंज देता हूँ, तुम्हारे पास कुछ हुनर हो तो बताओ, मैं उसी टाइप का चैलेंज तुम्हें दूंगा। तभी ये बंदा कहता है, सर मैं क्ले से कुछ भी बना दूंगा। तभी सेलिब्रिटी कहता है, क्ले से तूने मेरा फोटो बना दिया तो मैं तुम्हें 5,000 रुपए दूंगा। तभी ये बंदा इसको बना देता है। दोस्तों बंदे ने तो 5,000 रुपए जीत लिया और सेलिब्रिटी का घमंड तोड़ दिया।